क्या आपको पता है इन फेमस लोगों की आवाज कैसी थी? और पक्का आपने महात्मा गांधी जी की रियल आवाज तो कभी नहीं सुनी होगी, लेकिन आज हम इस वीडियो में सुनेंगे। बट उसे देखने से पहले इस वीडियो को लाइक करने वालों को थोड़ी देर में गुड मिल सकती है, और लाइक के साथ सब्सक्राइब करने वालों को डबल गुड मिल सकती है। तो भाई रिस्क बिल्कुल ही मत लो, क्योंकि ये गुड न्यूज का सवाल है यार, कर दो क्लिक। नंबर 1, चार्ली चैपलिन, जिनके ज्यादातर शो बिना आवाज के हुआ करते थे, लेकिन आज आप इनकी रियल आवाज भी सुन लो। I'm sorry, but I don't want to be an emperor. That's not my business. नंबर 2, महात्मा गांधी। Whatever the result of the mission that brought me